दोस्तों अगर आपके घर की वॉशिंग मशीन भी इस तरह से खड़खड़ की आवाज़ कर रही है तो आप ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें। आप ये वीडियो देखने के बाद 100% आप खुद से अपने हाथों से अपनी घर की वॉशिंग मशीन को ठीक कर सकते हैं। प्लीज़ आप ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें। दोस्तों आप लोगों को दिखाता हूँ क्या प्रॉब्लम है इस वॉशिंग मशीन के अंदर खड़खड़ की आवाज़ क्यों आ रही है। दोस्तों पहले आप लोग देख लीजिए, मेरे पास सैमसंग कंपनी की वॉशिंग मशीन है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग देखिए, मैंने इसके हाथ से वॉशिंग मशीन का ढक्कन हटा लिया है और आप लोगों को मैं दिखाता हूँ क्या आप लोगों को आवाज़ इसकी चेक कर लीजिए दोबारा से, कितनी ज़्यादा ख़तरनाक खड़खड़ की आवाज़ आ रही है। ये देखिए दोस्तों, आप लोगों ने सुना कितनी ख़तरनाक खड़खड़ की आवाज़ आ रही है। चलिए आवाज़ आखिर है ये किस चीज़ की, आप लोगों को हम इस वीडियो के अंदर बताते हैं। आप ये वीडियो पूरा देखते रहें। चलिए इसका यहाँ से हम कैप हटा लेते हैं। दोस्तों ये देख लीजिए, यहाँ से हमने इसका कैप हटा लिया है। आप गंदगी देख सकते हैं कितनी ज़्यादा गंदगी हो चुकी है यहाँ पर। और हमारा ये कैलकुलेटर को बाहर निकालने के लिए यहाँ पर 8 नंबर का बोल्ट लगा हुआ है। यहाँ पर हम बोल्ट खोल लेते हैं 8 नंबर की गोटी की मदद से तेज़ी के साथ। दोस्तों हमने यहाँ से बोल्ट खोल लिया है, हमारा बोल्ट खुल चुका है। अब कैलकुलेटर को बाहर निकालने के लिए बहुत आसान तरीका है। आपको 2 चम्मच ले लेने हैं, इस तरह से 1 चम्मच इधर 1 चम्मच उधर फंसाना है और ऊपर की तरफ आप लोगों को उठाना है। देखिए कितने आसानी के साथ हमारा कैलकुलेटर बाहर निकल चुका है। और आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि खड़खड़ की आवाज़ आ रही है वॉशिंग मशीन के अंदर, क्या वजह थी जो खड़खड़ की आवाज़ आ रही है। ये देखिए कैलकुलेटर आप देख रहे हैं कितनी ज़्यादा गंदगी है और आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप देख लीजिए दोस्तों, ये मेरे हाथ में ये लट्टू हैं कैलकुलेटर के, यही प्रॉब्लम है। इसके लट्टू क्या है, इनके नक्खे टूट चुके हैं, इसलिए इनके नक्खे टूट चुके हैं। नक्खे टूटने के बाद हमारे ये जो लट्टू है वो अंदर नीचे वॉशिंग मशीन के अंदर लग रहे थे, आपस में टकरा रही थी, इसलिए खड़खड़ की आवाज़ आ रही थी। देखिए दोस्तों, मैंने कैलकुलेटर खोलने के बाद आप लोगों को मशीन चालू करके दिखाई, बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही है। प्रॉब्लम क्या है, हमारी कैलकुलेटर के अंदर प्रॉब्लम है। जो हमारे हाथ में लट्टू है इनको चेंज करना पड़ेगा हमको, ये न्यू डाल देंगे और हमारी आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। देखिए दोस्तों, हमने लट्टू उसके अंदर न्यू डाल दिए हैं, बढ़िया तरीके से हमने इसकी फिटिंग कर ली है। कैलकुलेटर के अंदर हमने लट्टू को चेंज कर दिया है। चलिए हम कैलकुलेटर को वापस वॉशिंग मशीन के अंदर फिट करते हैं और आप लोगों को हम दोबारा से चेक कराएंगे जो आवाज़ पहले आ रही थी खड़खड़ की, वो आवाज़ अब आ रही है या नहीं आ रही है। देखिए दोस्तों, हमने यहाँ से इसका बोल्ट लगा लेते हैं तेज़ी के साथ। हमारा 8 नंबर का बोल्ट लग चुका है, बोल्ट हमने टाइट कर दिया है और यहाँ से हमको कैप लगा लेना है। देखिए दोस्तों, आप लोग अंदाज़ा कर सकते हैं पहले कितनी बुरी आवाज़ खड़खड़ की आ रही है। हमारे कैलकुलेटर के जो लट्टू थे हमने वो चेंज किए, वो ठीक किए, हमारी आवाज़ बिल्कुल स्लो हो चुकी है। जो खड़खड़ की आवाज़ थी वो सारी आवाज़ें ख़त्म हो चुकी हैं। दोस्तों यही प्रॉब्लम थी, हमारे कैलकुलेटर के लट्टू ख़राब हो गए थे। अगर दोस्तों आपकी वॉशिंग मशीन से इसी तरह की खड़खड़ की आवाज़ आ रही है तो आप ये वीडियो देखकर, आपने ये वीडियो देख लिया होगा, आपके समझ में आ गया होगा, तो आप बहुत आसानी के साथ अपनी वॉशिंग मशीन की खड़खड़ की आवाज़ ठीक कर सकते हैं। कैलकुलेटर के जो लट्टू है वो चेंज कर आप अपनी वॉशिंग मशीन की खड़खड़ की आवाज़ ठीक कर लीजिए। आप लोगों को हमारी ये वीडियो कैसे लगी आप कमेंट में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें अपने करीबी दोस्तों। और अगर आप लोग चाहते हैं आपको हर रोज़ नई से नई नॉलेज मिलती रहे तो आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हर आने वाला नया वीडियो सबसे पहले आप लोगों को देखने को मिल सके। चलिए अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद।